जय माता दी, हर हर महादेव। कैसे हो सभी? आशा करती हूँ सभी अच्छे होंगे, खुश होंगे। आज मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपका रात के समय गेट बजता है, आपकी छत से धम धम की आवाजें आती हैं, आपके घर में आवाजें आती हैं, तो वो किस कारण से आती हैं और क्या वो देवी देवताओं की आवाज होती है या फिर वो किसी नेगेटिविटी की आवाज होती है या वो कोई तंत्र हमारे घर में आया होता है। किसकी आवाज होती है? कौन हमारे घर में रात को गेट बजाता है? कहाँ से हमारी छत पे जो धम धम की आवाजें आती हैं रात को, वो क्यों आती हैं? उसी के बारे में आज मैं यहाँ पर आपको विस्तार से बताऊंगी। तो वीडियो को अंत तक पूरा देखें, स्किप बिल्कुल भी ना करें। साथ ही अगर पहली बार इस चैनल पर वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर एक वीडियो का यहाँ से आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से मैं आपको हर प्रकार के आध्यात्म से जुड़ी जानकारी देती हूँ और साथ ही आपके प्रश्नों के उत्तर भी देती हूँ ताकि आपको हर प्रकार की जानकारी, समस्या के समाधान प्राप्त हो सके, आप मार्ग से भटके ना। और ना ही मैं यहाँ पर कोई संस्कृत या किसी और भाषा में बात करती हूँ, ना कोई मैं मंत्र में यहाँ पर बात करती हूँ। मैं आपको अपनी ही शुद्ध हिंदी और शुद्ध भाषा में समझाने की कोशिश करती हूँ ताकि आप किसी भी चीज़ से जो है भटके ना कि इसका अर्थ क्या है, इसका अर्थ क्या है। बिल्कुल शुद्ध हिंदी में मैं यहाँ समझाती हूँ। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए, बहुत सी बार क्या होता है कि हम रात को लेटे हुए होते हैं, अधिकतर 12 से 1 के बीच में ही ये जो है कहानी होती है। तो हम जब रात के समय लेटे हुए होते हैं तो अचानक से हमारा गेट बजता है, गेट पर आवाज आती है। तो हमें लगता है कि पता नहीं कौन आया है, हम जाकर के गेट खोल देते हैं, लेकिन वहां कोई भी नहीं होता। फिर हम गेट बंद कर देते हैं। तो जिस समय हमारा गेट बजता है रात को 12 से 1 के बीच में, तो उस समय जो होता है शमशान में जो है क्रियाएं की जाती हैं, नेगेटिविटियों को उत्पन्न किया जाता है, उनको किसी के लिए, किसी को भोग दे करके, किसी के मारण में, उसके मोहन में चलाया गया होता है, किसी की जो मूठ भेजी जाती है वो उसमें चलाया जाता है, किसी के ऊपर कोई तंत्र क्रिया की जाती है, वो शक्तियों को भेजा जाता है। तब वो शक्तियों का पता, नाम पता बता करके, उस व्यक्ति का नाम बोल करके भेजा जाता है। वो शक्तियां वहां से चलती हैं और सीधे वहीं रुकती हैं जा करके जहां वो व्यक्ति निवासन कर रहा है। आप ये सोचेंगे कि फिर गेट क्यों बजाती हैं, खिड़की दरवाजे भी तो खुले। नहीं, जो शक्तियां किसी के द्वारा भेजी गई हैं आपके घर में, वो गेट से ही अंदर आएंगी। खिड़की दरवाजे या फिर किसी और पीछे के डोर से, या कोई और घर में आपके 5 गेट हैं तो उनमें से किसी से नहीं, वो आपके मेन गेट से आएगी, जो मुख्य द्वार है आपका फ्रंट का। वहां से ही कोई भी नेगेटिविटी घर के अंदर प्रवेश करेगी। तो क्या संकेत होते हैं उनके? आपको, आप लेटे हुए हैं और अचानक से आपको बाहर से आवाज आएगी कि किसी ने आपका नाम लिया। बहुत हल्का सा मध्यम से आपको आवाज आएगी कि कोई आपका नाम लेकर के बुला रहा है बाहर गेट पर। तो आप जल्दी से भाग करके जाते हैं, देखते हैं कौन है, कोई नहीं है। तो उस स्थिति में क्या होता है, आपने गेट खोला, जो नेगेटिविटी बाहर खड़ी है अगर वो आपके नाम से आई है तो वो तुरंत अंदर प्रवेश करेगी और उसी गेट पे ही वो आपके शरीर में प्रवेश कर जाती है। वहीं से आपका शरीर, आंखें बंद होने लगती हैं, शरीर में टूटन होने लगती है। लेकिन इस चीज को हम नजरअंदाज कर देते हैं। हम सोचते हैं कि शायद हम कच्ची नींद में उठ गए हैं तो हमारे साथ में ऐसी दिक्कतें हुई हैं, या हमारी नींद पूरी नहीं हुई, हम बीच में अधूरे जगह हैं इसलिए हमारा सर दर्द करने लगा। तो उसी समय थोड़ा सा सिम्टम, जैसा कोई नकारात्मक एनर्जी हमारे शरीर में प्रवेश करती है तो हमारे शरीर में उसी समय थोड़ी सी दिक्कत होती है हमको, लेकिन हम उसको नजरअंदाज कर देते हैं। सर में दर्द होना, चिड़चिड़ासापन आ जाना, ऐसा सब कुछ। तो अगर उस समय, अगर जैसे शक्ति ने प्रवेश करा है, उसके अगले दिन ही आपका अजीब सा स्वभाव हो जाएगा, आप चिड़चिड़े हो जाएंगे, घर में लड़ाइयां शुरू हो जाएंगी, घर के अंदर बार बार कलेश रहेगा, पूजा पाठ नहीं होगा ठीक से, कोई भी शुभ कार्य नहीं होगा, आगे नहीं बढ़ पाएंगे, कोई काम में तरक्की नहीं मिलेगी। नेगेटिविटी अगर भेजी गई है तो, क्योंकि जो खुद से लगी है वो धीरे धीरे असर करती है। पहले वो घर के माहौल को समझेगी, जानेगी, तभी तो वो आगे बढ़ेगी। लेकिन जो भेजी गई है उसको तो सब कुछ पहले से बताकर भेजा है, तेरे को फलाने बंदे के पास जाना है, ये कार्य करना, ये करना है और इस प्रकार से जो है उसको बर्बाद कर देना है। तो वो तो आते ही आते अपना काम शुरू कर देते। लेकिन जो कोई नेगेटिविटी खुद से लगी है तो वो घर में आएगी, पहले वो सबसे परिचित होगी, कौन किसका स्वभाव कैसा है, किसका क्या है, क्या करना है क्या नहीं करना, ये चीजें पहले वो जानती हैं। लेकिन भेजी हुई तो पहले से सीखी पड़ी हुई आती है, तो उनको तो पता है मेरे को क्या करना है, तो उस हिसाब से काम करती हैं। तो और दूसरी बात, रात के समय छत पर जब धम धम की आवाज आती है, धम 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 धम, तो बहुत से बच्चों ने कहा कि देवी देवताओं की आवाज है, देवी देवता छत पर आके क्या कबड्डी खेलेंगे? नहीं, देवी देवता छत पर आकर रात के समय नहीं करेंगे। और फिर अगर देवी देवता अगर छत पर, जैसे आपका ऊपर का पोर्शन भी है और वहां कोई मंदिर है, तो अगर देवी देवता आवाज कर रहे हैं तो उस आवाज से आपको भय नहीं लगेगा,
उस आवाज में आपको एक मधुरता आएगी, आपके मन में विचार अपने आप आ जाएगा कि ये देवी देवता की आवाज है। और अगर नेगेटिविटी की आवाज है तो वो नेगेटिविटी की आवाज जो होगी वो धम धम की, वो आपको डराएगी। उसके हर धम के साथ आपके मन में एक भय उत्पन्न होगा। तो समझ लेना कि वो नेगेटिविटी है जो घर के अंदर धमधम कर रही है। घर के अंदर रात्रि के समय जैसे बहुत से लोग होते हैं, घर के अंदर घुंघरू की आवाज आ रही है, पता लग रहा है कोई चल रहा है, ये लग रहा है हमारे आसपास ही घुंघरू बज रहे हैं, तो वो माँ की शक्ति है। वहां माँ होती है, वो माँ आपको अपने पास होने का एहसास करा देती है। इन चीजों में बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, नेगेटिविटी को जो है शक्ति मान लेते हैं और जो पास में घुंघरू बज रहे हैं उनको नेगेटिविटी मान लेते हैं। तो इस चीज में अंतर समझिए। आशा करती हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपको समझ में आ गया होगा और एक नई जानकारी भी प्राप्त हुई होगी। तो वीडियो अच्छा लगे हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही कमेंट भी कर दीजिए कि वीडियो में आपको क्या पसंद आया है। और साथ ही चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को ऑन कर दें ताकि आपके पास और भी अधिक जानकारी पहुंच सके। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को जय मां काली, हर हर महादेव।